अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हफीज़ और आप देख रहे हैं गुलाब डिजिटल टीवी। दोस्तों, मैं जानता हूं काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने कोई वीडियो अपने चैनल पर लाइव वीडियो नहीं डाला और मैंने कोई हेल्प के रिलेटेड भी वीडियो नहीं डाला। और काफ़ी सारे दोस्त मेरे जो मेरी वीडियो को देखते होंगे उनको कोई मेरी वीडियो से कुछ भी उनको फ़ायदा नहीं हासिल होगा, तो इसलिए मैं आपसे कुछ मदद चाहता हूँ। तो आज की वीडियो दोस्तों आपकी थोड़ी सी हेल्प कर सकती है, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वीडियो के ऊपर जो इफेक्ट सॉन्ग लगाए जाते हैं, जैसे कि आप फ़नी मूवी का कोई इफेक्ट सॉन्ग देख लें या फिर हम कोई फ़ाइट की वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसके ऊपर हम फ़ाइट कैसे एडिट करते हैं। अपने मोबाइल से ही वीडियो रिकॉर्ड करना है और अपने मोबाइल से ही अपना वीडियो एडिट करना है। दोस्तों, एडिट का मतलब ये होता है कि जब हम कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, जैसे हमने शादी की वीडियो कोई रिकॉर्ड कर ली या फिर अपनी कोई ऐसी ही वीडियो मतलब हमने रिकॉर्ड कर ली, तो उसके ऊपर हम कोई भी सजावट लगाना चाहते हैं, फिर उस वीडियो का कलर चेंज करना चाहते हैं, फिर उसकी वीडियो को मतलब उसके अंदर साउंड बैकग्राउंड साउंड लगाना चाहते हैं या फिर उसके अंदर कुछ इफेक्ट एडिट करना चाहते हैं, जो भी लगाया जाता है वो बाद में ही सारा कुछ एडिट किया जाता है। और आप भी अपनी वीडियो को जितना स्ट्रॉन्ग बनाना चाहें बना सकते हैं अपने मोबाइल की रिकॉर्ड की हुई वीडियो से, और अपने मोबाइल के अंदर ही आपको सॉफ्टवेयर मिलेगा और उस सॉफ्टवेयर का नाम भी मैं आपको बताऊंगा और उस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करने का तरीका भी बताऊंगा। तो दोस्तों, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, जो भी आप सॉफ्टवेयर पीसी कंप्यूटर लैपटॉप पे कोई भी एडिटर इस्तेमाल करते हैं तो उसका जैसे जैसे हमारा तजुर्बा बढ़ता जाता है तो उस एडिटर के अंदर से हमने काफ़ी सारे जो है ना फंक्शन हमें मिल चुके होते हैं। तो इसी तरह मोबाइल के अंदर हम जो भी एडिटर इस्तेमाल करेंगे उसके अंदर हमें काफ़ी सारे फंक्शन मिल जाएंगे, जैसे हमारा तजुर्बा बढ़ता जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जी दोस्तों सबसे पहले आप जो है अपने मोबाइल का इंटरनेट डेटा ऑन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको एक ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि हमारे पास एक ब्राउज़र है जिसका नाम है क्रोम ब्राउज़र। तो आप यूसी ब्राउज़र इस्तेमाल करते हैं या जो भी ब्राउज़र आप इस्तेमाल कर रहे हैं या करते हो, आप उसी ब्राउज़र को ओपन करके आपने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र है तो मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ही यूज़ करूँगा। तो दोस्तों क्रोम ब्राउज़र में हमने लिखना है आपने अपने ब्राउज़र में लिखना है पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन APK। तो मैं यहाँ पर पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन APK लिख देता हूँ। तो मैं लिख दिया। तो दोस्तों आपने भी पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन लिखकर यहाँ पर सर्च ऑप्टिमाइजेशन में लगा देना है। जो है पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन को सर्च ऑप्टिमाइजेशन में लगाकर यहाँ पर सामने आपको स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा होगा कि पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन गूगल प्ले स्टोर यानी 4.5 जो है ये प्ले स्टोर से आप ले सकते हैं। और इसका जो वाटरमार्क है, वाटरमार्क मतलब इसका जो नाम है वो वहाँ से रिमूव नहीं होगा प्ले स्टोर से लेने से, तो आपने यहीं से लेना है, यानी यहाँ से ही डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन APK डाउनलोड लिस्ट वर्जन, तो आगे जो है उसका साइज़ बता रहे, तो आपने यही साइज़ चूज़ करना है। और मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। ये वाला मैं अभी डाउनलोड कर चुका हूँ और आपको भी यही वाला पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन APK जो है डाउनलोड करना है। तो मैं इसको ऑलरेडी कर चुका हूँ दोस्तों। तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इसी लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद अगर मेरी वीडियो से आप लेना चाहें यही पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन का एप्लीकेशन, तो आप मेरी इसी वीडियो से भी ले सकते हैं। वहाँ पर मैंने इसका लिंक दे रखा है, आपने वहाँ पर क्लिक करके लिंक के ऊपर तो यहाँ पर आ सकते हैं। तो आपने उसके बाद दोस्तों ये जो रेड सब्ज़ पट्टी आपको दिखाई दे रही है, आपने इस पट्टी के ऊपर क्लिक करना है और आपकी डाउनलोड शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपने इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपके मोबाइल मेन्यू में ये जो पावर डायरेक्टर बंडल वर्जन के एप्लीकेशन है वो मेन्यू में आ जाएगा। दोस्तों मेन्यू में आने के बाद दोस्तों तो इसे यूज़ कैसे करना है, तो दोस्तों ये मैंने पहले इंस्टॉल किया हुआ था, तो अभी मैं इसको यूज़ करके दिखाता हूँ। इसके ऊपर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये ओपन हो गया।
ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट, नीचे वाला जो आपको ऊपर वाला जो मैंने वीडियो एडिट किया था और इसी वीडियो को मैं दोबारा एडिट करके दिखाता हूँ। आपने अगर कोई नया वीडियो लेना है तो न्यू प्रोजेक्ट नीचे आपको दिखाई दे रहा है, आप न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अगर आपको नया वीडियो लेना है तो आपने न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है, क्योंकि आपका पहले सा वीडियो पड़ा हुआ है पावर रिएक्टर के अंदर, तो आपने वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने ये वीडियो लिया हुआ था पहले, तो मैंने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। और अगर आप चाहते हैं इस वीडियो को एडिट करना तो आप यहाँ से बहुत सारे फंक्शन चूज़ कर सकते हैं, जिस तरह मर्ज़ी चाहें आप फंक्शन लगा सकते हैं। इसके ऊपर अपनी तस्वीर लगाना चाहें, गाना लगाना चाहें और कुछ भी लगाना चाहें, कोई भी इफेक्ट लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि आपके पास जो फाइट का सॉन्ग दिखाया भी था कि फाइट की जो घुसने की आवाज़ होती है, थप्पड़ की आवाज़ होती है और कुछ फ़नी मूवीज़ की आवाज़ होती है, फ़नी क्लिप की आवाज़ होती है और पिस्टल की जैसे कि गोली चलने की आवाज़ होती है। आप इसका बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। वीडियो के अंदर आपको जो भी चेंज करना है या लगाना है वो आपको गूगल से डाउनलोड करना पड़ेगा, और गूगल में जो आपने डाउनलोड करना है वो यहाँ पर आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। आपने यही नाम लिखना है जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, स्लिप साउंड इफ़ेक्ट। तो आपने स्लिप साउंड इफ़ेक्ट जो है लिख लेना है। लिखने के बाद आपको कोई भी चाहिए सॉन्ग, मतलब आपको चाहिए फाइट का सॉन्ग चाहिए, आपने वहाँ से आप जो भी जाने चाहें वो कर सकते हैं डाउनलोड। तो उससे डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। करने का बस सिंपल सा तरीका है, आपको ये जो फंक्शन नज़र आ रहा है लेयर पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपना कोई भी लिख सकते हैं। यहाँ पर टाइटल अपना कोई भी लिख सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं। और यहाँ पर आप वीडियो पे क्लिक करेंगे, वीडियो लेयर है, यहाँ पर इमेज है और यहाँ पर बहुत सारे फंक्शन हैं दोस्तों। तो आप कुछ भी फंक्शन इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। और ऊपर अगर हम इस क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस फंक्शन में क्लिक करते हैं तो इस फंक्शन के अंदर से हमें जो हमने वीडियो रिकॉर्ड किया अपने मोबाइल से, तो वो हम यहाँ से अपना वीडियो ले सकते हैं। जैसे कि हमने मोबाइल कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड किया था, तो वो वाला वीडियो हमारे पास यहाँ पर मौजूद है, तो हम यहाँ से कोई भी वीडियो ले सकते हैं। तो हमने ये वीडियो जो है मोबाइल कैमरा से रिकॉर्ड किया था, तो यहाँ पर आपको निशान प्लस का निशान जो है नज़र आ रहा होगा, और निशान के ऊपर क्लिक करने के बाद वीडियो आ जाएगा यहाँ पर लिस्ट में, और वहाँ ऊपर जो है कैमरे वाले ऑप्शन के तीर के ऑप्शन के ऊपर आपने यहाँ पर क्लिक कर लेना है और वापस हो जाना है। तो वापस होने के बाद यहाँ पर आपको कोई साउंड चाहिए, तो यहाँ पर आपको सॉन्ग के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर सॉन्ग का ऑप्शन है, तो आपको सॉन्ग के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा दोस्तों। यहाँ पर सॉन्ग का ऑप्शन ऊपर से आ रहा है, तो यहाँ पर सॉन्ग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इमेज चाहिए तो आपको इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आप जो भी चाहें लगा सकते हैं, और भी बहुत सारे फंक्शन हैं दोस्तों। जैसे कि मैंने आपको बताया, तजुर्बा बढ़ता जाता है, वैसे वैसे ही आपको ये एप्लीकेशन एडिट करना बिल्कुल जो है बिल्कुल बेहतरीन लगेगी। आपका तजुर्बे की बात है, आपका जितना भी टैलेंट होगा आपका, उतना इस एप्लीकेशन के साथ आप यानी अपनी वीडियो को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।